हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आजकल बुखार बहुत चल रही है, बदलते मौसम में वायरल भी। और ये बदलते मौसम की बुखार, गले में खराश, सबके लिए एक बेहतरीन नुस्खा नोट करें। 2 टाइम का नुस्खा बना देते हैं। 4 काली मिर्च लें, 1 जायफल, 1 बड़ा पीपर और दालचीनी पाउडर 1 चम्मच, लौंग 7-8, तुलसी के पत्ते 10-12। इन सब को कूट पीस के बारीक बना लें और उसके अंदर 1 गिलास पानी चढ़ाकर पतीले में उसमें उबालें। 2 गिलास चढ़ाओगे तो आधा करने में इजी रहेगा। 2 गिलास पानी में उबालें। 2 गिलास को धीमी आंच पर तब तक उबालें जब तक वो आधा ना रह जाए। आधा रह जाए तब उसको छान कर सेफ रखें। आधे को खाना खाने के, जैसे ब्रेकफास्ट के आधा घंटा बाद सिट्टे वाली मिश्री मिला लो या धागे वाली बेस्ट है, मिलाकर पी लें। आधा बचा हुआ शाम को गर्म करके खाने के आधा पौना घंटा बाद धागे वाली मिश्री मिलाकर पी लें। पसीना आएगा, बुखार उतरेगी। जिसको गर्म तासीर है, जिसको नक्सीर वगैरह आने का खतरा रहता है, उनको काली मिर्च स्किप कर देनी चाहिए। बच्चों के लिए भी जब बनाएं तो काली मिर्च ना डालें। और बच्चों के मात्रा 4 साल के ऊपर और 8-10 साल के बच्चे, इस उम्र के बीच के बच्चों को 1/4 मात्रा, 8-10 साल से 18 साल तक के आधी मात्रा, 18 से ऊपर के पूरी मात्रा। धन्यवाद।